तो जय श्री राम सभी से मेरे भाइयों को। तो आज मैम आए हैं मेरे पास चंडीगढ़ से। तो मैम की गाड़ी में आज मैंने स्पॉइलर लगाया है और बेस ट्यूब इंस्टॉल किया। तो मैम कैसा लगा आपको हमारा काम? काफ़ी बढ़िया काम है। मैंने स्पॉइलर लगवाया है एंड बेस ट्यूब लगवाई है। दोनों ही काम बिल्कुल परफेक्ट है एंड मेरा आना बिल्कुल वर्थ इट था। और जैसा मैंने आपको रेट बताया था, जो आपको रेट दिया गया ऑनलाइन, तो वो सेम रेट है? एग्जैक्ट सेम। जैसे लोग बोलते हैं कि हम रेट वो नहीं देते हैं, यहाँ पे आने के बाद कुछ और होता है, करोल बाग में जैसे लोग करते हैं, हम वैसा काम नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल वो नहीं है। जो रेट बोले थे वही। मैम क्वालिटी आपको ओके लगी? परफेक्ट है। तो आप भी सब यहीं पे आओ, विजिट करो, आपको ऐसा ही काम मिलेगा जैसा मैम की गाड़ी।